तो दोस्तों देख सकते हैं आरिफ भाई डेयरी फार्म है। ताज़ी जनी हुई है। ये बच्चा इसका ये है, 2 दिन का बच्चा है। ये फिर 51 गाय है। ये भी 51 गाय है। ये भी अभी बहुत खुलेगी। ये भी 51 गाय है। चल ये भी 51 गाय है। और ये 2 केड़ी देख सकते हैं। ये भी 51 ही है। जिस किसी भाई को चाहिए तो इसमें नंबर दे दूंगा मैं, इसमें से ले लीजिएगा और फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं आप। आरिफ भाई डेयरी फार्म, बड़नगर।